प्रधानमंत्री बनने के लिए खड़े होते हैं तो जल्दी ही सदन में हम कभी अपनी सीट छोड़कर बाहर जाते हैं मगर प्रधानमंत्री का सीट सुनने के बाद मुझे बड़ा दुख हो गया देश तो का प्रधानमंत्री देश देशवासियों का प्रधानमंत्री होता है किसी पार्टी का प्रधानमंत्री होता है देश की जिम्मेदारी उनके कंधे पर होती है मगर ने आज जो शुरुआत की देश के भूतपूर्व प्रधानमंत्री पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू इनके ऊपर किसी श्रम करने के लिए

आजादी हंसल होने के बाद इस देश का चेहरा बदलने के लिए दुनिया में देश का नाम बदलने के लिए जिन लोगों हाँ ने काम किया इनमें हम जवाहरला नेहरू पर नजरअंदाज नहीं कर सकते प्रधानमंत्री के रूप से उन्होंने अपने कंधे पर जिम्मेदारी हुई और मुझे लगता है कि सबसे बड़ा काम उन्होंने किया कि आज़ादी होमसेल होने के बाद उन्होंने देश को प्रजातंत्र के रास्ते भर ले गए और आज देश में जो जवाब कशिया हम देखते हैं इस जवाक की शुरुआत उसको ताकत देने की भूमिका जवाहरलाल नेहरू ने की इसके साथ साथ देश चेहरा वो ओर हो तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी उसे हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते इस पर उन्होंने बहुत ध्यान और तीसरी एक बात थी उन्होंने कि जैसे बहुत बड़े इजुगेशन खोजे के इंडस्ट्रीज़ खोजे के, तब शुरुआती में इस क्षेत्र में काम करने के लिए लोग आगे नहीं आते थे तो सरकार ने इसे भूमिका ले ली और देश में कई मेरी फैक्ट्री लगाकर देश का चेहरा बदलने का काम उन्होंने किया और ऐसे योगदान देने वाले प्रधानमंत्री नेहरू और आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी uzanın sadece o bu sevgi, de ufak, küçük şeylerin tarafındayız. Alevatacı değiliz. güzel daha oluyor. Nasıl bilmiyordum bir şey kalmıyor. O kendi zanaatını değil kesin. Çeşit zanaatları neyse. चाहे लाल बहादुर शास्त्री हो चाहे इंदिरा गांधी हो इन सभी ने कुछ न कुछ देश के लिए अच्छा काम किया है यह हम लोगों ने ध्यान में रखना चाहिए मगर प्रधानमंत्री खुद इस पर ध्यान नहीं देते बहुत बुरी बात आज हमने हाँ अभी देखी मगर ठीक है उन्होंने एक गंगा का स्वीकार किया है लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि देश की नहीं खरीदी ऐसे गंग इतिहास का लोगों के सामने रखने का काम करने वाली जो इस तरह है उसको दूर रखने का काम अच्छी तरीके से कर मैं यहाँ ज्यादा खोलने के लिए खड़ा नहीं हूँ मुझे ये बताया गया कि आप आपसे कुछ साथियों को कुछ क्वेश्चन पूछना हो और मेरी राय इस क्वेश्चन पर जानना चाहते हैं तो जो कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं और जो कुछ पूछना है ये जरूर पूछ सकते हैं हम में से कुछ साथी जो सवाल पूछना चाहते थे हाँ जी प्लीज हर्ष माइक माइक सुन ऐसे जब यूनिवर्सिटीयों को छावनी बना दिया जाए और विरोधों को इतना दबा दिया जाए कि अगर कोई विद्यार्थी विरोध करने आए तो उसके एकेडमिक के साथ साथ उसके ऊपर केसेस लगा दिए जाएं। हाल ही में दो दिन पहले विश्वविद्यालय में दिल्ली विश्वविद्यालय में तेईस दिन से एक प्रोफेसर आंदोलन कर रही थी उसके साथ एक छात्र जो था उसके उसकी आवाज को दबाने के लिए उसके ऊपर चाय की पूरी चाय बनती भी, खोलती भी चाय फेंक दी गई उसको जला दिया गया तो ऐसे में हम छात्र जो विरोध करना चाहते अपनी बात रखना चाहते रखे तो रखे कैसे आजकल हम लोग तो ये देख रहे एक रास तैयार किया गया है जो सांप्रदायिक विषयों का पुरस्कार करता है जो नौजवान अपनी राय रखने के लिए आगे आता है संघर्ष करने की बात करता है कि उनके ऊपर व्यक्तिगत हमले करके एक तरह की दहशत पैदा करने का काम शक्ति आता नहीं और इसकी शुरुआत मैं जानता हूँ कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से हो गई और ये दिल्ली यूनिवर्सिटी तो तक सीमित नहीं रहा चाहे पूना हो हु, चाहे मुंबई हो हु, चाहे हु, हु, अन्य यूनिवर्सिटी हो जहाँ जहा अपना विचार रखने का अपना अधिकार है ये नीति लेकर जो साल सामने जाता है इसके ऊपर सांप्रदायिक में के जो करते हैं और उन्हें अनुभार्चुनेटली यूनिवर्सिटी के कुछ अथॉर्टी संरक्षण करते हैं, तो रास्ता एक ही है कि तो जो सांप्रदायिक शक्ति इन सभी के खिलाफ एक जबरदस्त संगठन हम लोगों को तैयार करना होगा जवाब को जवाब देना होगा अहिंसा से जवाब देना होगा मगर ये गुंजावली तजियावली जो इलेवेंस है इसके खिलाफ हमने मजदूर से खदा लड़ना ये होगा और कोई दीपक दीपक नमस्कार साहब मेरा एक क्वेश्चन था की यूनिवर्सिटी जब एक है पढ़ने वाले सभी साथी एक है तो यूनिवर्सिटी में फीस के स्ट्रक्चर में इतना भेदभाव क्यों है फीस स्ट्रक्चर वो डिफरेंट कॉलेज के अंदर डिफरेंट फीस स्ट्रक्चर है यूनिवर्सिटी एक है स्टूडेंट एक है फिर फीस स्ट्रक्चर चेंज है सर डूसू में कैसा hmm. है अलग अलग कैंपसेस की अलग अलग फी है एक यूनिवर्सिटी के अंदर सारे कॉलेजेस आते हैं दो सारे कॉलेजेस की अलग अलग फीस स्ट्रक्चर है यही क्वेश्चन शहर में रहता हूँ वहाँ इसी सीखी थे दूसराज हैं आर्ट्स और साइंस और इन टेक्निकल एजुकेशन इसकी तो जो फीज होती है हमारे यहाँ कानून दूसरा मेरा सवाल ये साहब की नॉर्थ कैंपस जो है उसके अंदर सभी कॉलेज के अंदर हॉस्टल्स प्रोवाइड किए जाते हैं बट साउथ कैंपस के अंदर कोई हॉस्टल नहीं है ना किसी गर्ल्स कॉलेज के अंदर हॉस्टल है ना बोर्ड के अंदर है ये ये जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन कॉलेज है ये यूनिवर्सिटी के है आज हॉस्टल जैसी सुविधा कॉलेज यूनिवर्सिटी में नहीं हो तो मुझे लगता है कि हम लोगों को लेकर जो इंस्टीट्यूशन चलवाने वाले लोग हैं इनकी मुलाकत करनी पड़ेगी इनके साथ बात करनी होगी साथ भारत सरकार का जो शिक्षा विभाग है जो कंसर्न मिनिस्टर है इन लोगों के साथ आप लोगों को लेकर हम जरूर इनसे बात कर सकते हैं उनके सामने कि दिव्याद रख सकते हैं हमें तो इसके नीचे आप लोगों तो का हल देना पड़ेगा हम आपको साथ लेकर यहाँ के एजुकेशन मिनिस्टर के साथ जाएंगे और ये आपसे जो शिकायत है इनके सामने रखेंगे धन्यवाद उदय वेरी गुड इवनिंग सर सर माय क्वेश्चन इज दैट द रिप्रेशन ऑफ ओपोजिशन बाई द सेंट्रल गवर्नमेंट विच इज रनिंग એન્ડ દ અનકોન્સ્ટીટ્યુશનલ યુઝ ઓફ પોલિટિકલ બાયુ ગવર્મેન્ટ હાઉ મચ ઇઝ દિસ બેટ ફોર એની વર્લ્ડ ઝારખંડ who was taking different sides, he was arrested with this or that reason and he has still behind her. These type of incidences are happening in our country because the, those who are looking after the governments at national level, their total approach is undemocratic, intolerant and रे कंसीवेंसी साइंस से जो मिस्टर कॉफी से हुई है तो रसोगीरे एंड फाइव दिस सेल्फ ऑफ वीयर्स इट्स सर इट्स साइड से कौन पल्लवी प्लीज माइक दीजिए पल्लवी को नमस्ते सर पहला मेरा ये क्वेश्चन है कि जैसे हम देखते हैं कि इनईक्वालिटी होती है यूनिवर्सिटीज़ में ऑफ कैंपस में इतना प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है अभी हमने देखा कि लेडी श्रीराम की एक लड़की को 40 लाख का पैकेज मिला है वही अगर हम अदिति महाविद्यालय चले जाएँ तो आप ये एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते कि वहाँ का कोई बच्चे को अपॉर्चुनिटी मिलेगी अपॉर्चुनिटी तो, तो छोड़िए बच्चे को प्लेसमेंट में बैठने तक का प्लेसमेंट सैली अच्छा नहीं है हमारे कॉलेज का तो हम कैसे एक्सपेक्ट करें कि हमें आगे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी या हम बे बेरोजगारी रहेंगे आज तो स्थिति ऐसी है इस देश में एजुकेशन यंस एक तरह का फर्स्टेशन फायदा हो रहा है फर्स्टेशन इसलिए फायदा हो रहा है ग्रेजुएशन करके मेहनत करके अच्छी तरह से पास होने के बाद जो इंसान इंसान फलिया होता है एक्सपेक्टेशन होता है कि मेरा रोस्ता जब और रहती होगी कहीं तो उसको जॉब मिलेगा काम करने का मौका मिलेगा और अपने घर उनके कुछ ना कुछ साथ होगी मैं अनेस इतना बढ़ रहा है और आज के सुख होता है इस पर ध्यान देती खाली देने से ऐसे फसल तो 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 नहीं होगी आज इन्वेस्टमेंट का सुधारना की आवश्यकता है इन्वेस्टमेंट का कार्य में सुधारने के साथ साथ इंडस्ट्री से तो ज्यादा कैसे निकलेगी इस पर ध्यान देना चाहिए और इसको सफल से पॉलिसी करनी चाहिए ये जब करेंगे तब तो कुछ से कुछ नया इंडस्ट्री या से तैयार होगा और वो तैयार होगा तो कुछ से कुछ जॉब तैयार होगी और जॉब तैयार होगी तो नौजवानों के सामने कुछ ना कुछ रास्ता दिखाएगा और इसी हनएम्प्लॉयमेंट ये इशू हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते नई सीढ़ी अनएम्प्लॉयमेंट इशू पर एक हो जाएगी सरकार के ऊपर धारणा रहेगी तो किसी राजनीति की सरकार हो उन्हें इसमें कुछ ना कुछ दोनों तैयार करना होगा श्रेष्ठ नमस्कार सर मैं शैयद साधव महाराष्ट्र से यहाँ दयाल सिंह कॉलेज में पढ़ता हूँ तो मेरा दो भागों में प्रश्न है पहला हम जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में हम अभी बीस साल के हैं शिक्षा ग्रहण करने की प्रक्रिया में है एक राजकीय भूमिका बनाने की प्रक्रिया में है जब आज हम ये पक्ष बदल इतना सब देखते हैं तो एक भूमिका लेने में हमारी बहुत दिक्कत होती है कि क्या सच है या डेवलपमेंट पॉलिटिक्स है ये कौन सा पॉलिटिक्स है तो हम कौन से वो मूल्य कौन से वो पैमाने हम आ, हमें ध्यान देना चाहिए जिन पर जिनसे हम एक अच्छी राजनीतिक भूमिका बना पाए पहली बात एक है कि हम सब तो लोगों ने एक चीज मजर रखनी चाहिए डेमोक्रेसिक राइट कल आपका जो अधिकार है वो अधिकार मजबूत करने का काम पहला तरह और जहाँ गलत कुछ काम होता है वहाँ कर दरद को बंद करने की तैयारी रखनी चाहिए और दलद सलाह देने वाले हो गलत कार्यक्रम करने वाले हो हम नजरअ नहीं कर सकते हम इसके खिलाफ मजबूत से खिलाफ रह सकते हैं ये स्थिति हम खर्जा करेंगे तो उन्हें पूरा भरोसा है दलद रास्ते से जाने का सलाह कुल देगी नहीं दे दे। दूसरा प्रश्न क्या था आ, सर दूसरा प्रश्न ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी ने महाराष्ट्र में जब 2019 का इलेक्शन लड़ा उससे पहले एक मुद्दा था कि छत्रपति शिवाजी महाराज का सबसे बड़ा स्टैचू अरेबियन सी में बनाया जाएगा जो कि 2022 में पूरा हो जाएगा बनकर आज ये 2024 है गढ़ किलो पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है एक तरफ स्टैचू बनाने का वादा किया था वो भी आज पूरा नहीं हुआ है तो क्या ये डेवलपमेंट की सरकार है ये सरकार जनसंख्या ड इसकी आवश्यकता होती है चाहे एजुकेशन का पब्लिक हो चाहे इंडस्ट्री यूनिट हो चाहे अच्छे से हो चाहे गाँव में बिजली हो पीने का पानी का प्रबंध हो ये सबकी जरूरत है इसमें कोई जो लाए नहीं मगर हम सब ये करेंगे ये तरह तक हाथ पे आने के बाद સબ વિશું કે બાર અંદાજ કરશે આપણે લીમી મર્યાજી વિચારધારા હૈ ફાયલા કામ કરના ભારતીય જનતા પાર્ટી કે બી છે અભી મને એક ઘટા પ્રધાનમંત્રી કાચ સુના કુ દ બાત બતા બતા कि जिससे जो समाज का अलग अलग प्रोग है चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे सिख हो या चाहे ईसाई हो इन सभी के बारे में एकता की फायदा भारत कहोगे ऐसा विषय उन्होंने सामने रखा नहीं मैं सड़के सिखे इस तरह से बातें उन्होंने सामने रखी कि समाज में हम कुछ से लोगों के हितों की रक्षा करने वाले और जब जिनके ऊपर देश की जिम्मेदारी होती है ऐसे लोग इस तरह की सांप्रदायिक विचारधारा को मदद करने के बाद फैलाते हैं कि देश के लिए सीख लें इनके खिलाफ़ हम लोगों को जहाँ मौका मिलेगा वहाँ आवाज उठाने की आवश्यकता बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद साहब आपने सभी विद्यार्थी के सवालों को समझा उनकी समस्याओं को समझा और समाधान भी देने का काम किया ये हमारे लिए बहुत मोटिवेशन है और आज इस कार्यक्रम के समापन की ओर हम लोग जा रहे हैं मैं तो सबसे पहले फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ हमारे नेता आदरणीय पवार साहब और आज की सिचुएशन में मैं फिर यही बोलूंगा कि साहब हमारा पक्ष हमारा चिन्ह हमारी विचारधारा आप ही हो जो भी आप कदम लेंगे जो भी आप ये करेंगे देश का युवा पूरा आपके साथ में है मंच पर मौजूद चाको जी जिन्होंने हम लोगों को एक अच्छा मार्गदर्शन दिया बताया किस तरीके से बहुत ही विद्वान नेता आदरणीय डॉक्टर योगानंद शास्त्री जी क्रांतिकारी साथी सोनिया धुवन जी और दिल्ली यूनिवर्सिटी के तमाम कॉलेजेस से इतने समय